हेलो फ्रेंड्स, रेखास लाइफस्टाइल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त काढ़ा लेकर आई हूँ। आइए देखते हैं। ये है सौसरी कौथ। ये आपको पतंजलि स्टोर में आराम से मिल जाएगा या किसी भी आयुर्वेदिक दुकान में आपको मिल जाएगी। और ये है सौसरी वटी। ये इसी के साथ लेना होता है साथ में। ये इस तरह का टैबलेट होता है, देखिए। तो चलिए बनाते हैं। मैंने एक बर्तन में पानी गर्म होने रख दिया है। ये मैंने 250 ml पानी लिया है। इसमें हम हाफ़ टेबल स्पून सौसरी कौथ डालेंगे। इसे हमें एकदम स्लो मीडियम पे पकाना है ताकि इसका अर्क अच्छे से उतरे, तभी ये ज़्यादा असर करेगा। और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये जलकर आधा ना हो जाए। ये देखिए, ये अब आधा हो चुका है। कम से कम इसे 5 मिनट लगे हैं। मैंने स्लो आंच पे पकाया है इसे। स्लो आंच पे पकाने से इसका जो बेनिफिट है हमें अच्छे से मिल पाता है। अब इसे हम गैस फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे छान लेते हैं। ये देखिए, मैंने इसे छान लिया है। ये भी बहुत गर्म है। जब ये गुनगुना होगा तो अब हम इसमें ये सौसरी वटी डालेंगे। आप चाहे तो 1 से 2 गोली ले सकते हैं, लेकिन अगर 5 साल से ऊपर के बच्चे हैं तो आप सिर्फ उन्हें ये काढ़ा दीजिए। ये कफ़ के लिए बहुत अच्छा होता है। एकदम समझ लीजिए, एकदम कफ़ के लिए रामबाण इलाज है। इसे मैंने यूज़ किया है और मुझे बहुत आराम मिला है। और आप इसमें चाहे तो पकाते वक्त इसमें तुलसी का पत्ता और थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ी सी हल्दी ये भी डाल सकते हैं। उससे और इसका जो बेनिफिट है वो और बढ़ जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक कीजिएगा। थैंक यू।